જામનગર એલસીબીએ ખંભાળિયાના કાંતિકા નકુમ નામના સસ્પેન્ડ શિક્ષકને બાટલા ચોરીના આરોપમાં ઝડપી પાડ્યો છે તેની ઓરડીમાંથી અઢાર બાટલા કબજે કરવામાં આવ્યા છે આરોપી જામનગર દેવભૂમિ દ્વારકાને પોરબંદરની આંગણવાડીઓમાંથી બાટલાઓ ચોરી કરવાનો ગુનો કરતો હોવાની માહિતી મળી છે અગાઉ પણ તેના વિરુદ્ધ ચોરીના બે ગુના નોંધાયેલા છે પોલીસને કુલ છવ્વીસ ગુનાઓના ભેદ ઉકેલવામાં સફળતા મળી છે द्वारका और पोरबंदर जिले के आंगनबाड़ी सेंटर से गैस सिलेंडर चोरी के कुल 26 केस जामनगर एलसीबी की टीम ने पीएम पी लगारिया के नेतृत्व में डिटेक्ट किया है और इसमें एक आरोपी कांतिभाई नकुम इसको अरेस्ट किया गया है ये जो आरोपी है कांति लाल मकुम ये जाम खम्बालिया के तालुका कोटा गांव की प्राथमिक शाला में एक सस्पेंडेड टीचर है इसका एमओ ये रहता था ये जो भी आंगनवाड़ी सेंटर्स है उनकी रेखी करता था और जब इसे सही समय लगता था आंगनवाड़ी सेंटर्स का ताला तोड़ के उधर से गैस सिलेंडर्स चोरी करके ले जाता था अपने टू व्हीलर पे इसमें इस टोटल इसने छब्बीस सिलेंडर चोरी किए थे अठारह हमें रिकवर हुए हैं बाकी इसने जो द्वारका और उधर पोरबंदर जिलाओं में अपने जान पहचान में होटल वालों को दे दिए ये काफी लंबे समय से क्योंकि पहले भी चोरी में सस्पेंड हो चुके हैं अपने इन्होंने स्कूल में लैपटॉप चोरी किया था तो उसमें सस्पेंड हो चुके इनका चोरी का एक लंबा इतिहास रहा है और ये छब्बीस भी ये काफी लंबे समय से से कर रहे हैं जब से सस्पेंड हुए उसके बाद अठारह हमने रिकवर कर लिए बाकी इन्होंने अपने जान पहचान के होटल वालों को दे रखे हैं और आगे इसकी तपास चालू है इसको और अगर हमें इसमें कुछ पता चलेगा तो हम आप लोगों को बता देंगे